आज मो निज पई अदार एक चॉकलेट बनई रखुली भाविली आपण मानक सहित शेयर करेबी। ये चॉकलेट यदि गोटे थर बनई नेबे ना जिते आपण तंटी दर्जर होची बा काश होची गोटे गोटे खाई परिबे देखिबे बहुत आराम लगे आपण मानकु। छोट पिला माने तो सेमती अदा खाया पसंद करंतिनी से मानकु एहीपरी चॉकलेट बनई दियंतु। नमस्कार, प्रतिदिन रोसई को आपण मानकु अनेक अनेक स्वागत। आपण मानकु अनुरोध रहिला जदि चैनल नुआ अछंती प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करनेबे ता सहित वीडियो को प्लीज गोटे लाइक करेंगे। अदार ये चॉकलेट बनवाई मुझे 150 ग्राम अदा नहीं। प्रथम आम कौन करना अदा को यपर छोट छोट पीस काटी नवा। काटी नहीं सारापर ये आप कौन करेंगे ना एमती टे चोपा को छड़ाई ने। चोपा ये यूज करेंगे आ धोई सारापर ही अदार चोपा को ये छड़ाई ने। देखिपे सब अदार चोपा को छड़ाई नहीं। एवं आम कौन करना छोट छोट पीस अदा को ये काटी नवा। आ गोटे कथा ध्यान देवे अदार ये जमा पानी देकी ग्राइंडिंग करेंगे से प्रथम आप कौन करें धोई ने। धोई नहीं सारापर गोटे मिक्सिंग जार देदेवी सेमती अदा को कौन करेंगे ना ग्राइंड कर आने। जदि आपको दरकार हम गोटे 2 चामच पानी देपारे। ये अदा को मुझे ग्राइंड कर आनी। एवं गोटे कौन करवा ना गोटे एमती कड़ई बसैबा। कड़ई रे जो अदा को आम ग्राइंड कर रखी सब अदा को देदबा। दे सारापर गोटे 2 मिनिट ये आम कौन करना लो टू मीडियम फ्लेम अदा को टिके मिसई नवा। एबे हमें कौन करवा ना गुड़ यूज करवा। एठी मु गोटे कप गुड़ देदेवी। मुझे गुंड गुड़ यूज करी। आपन चाहिए जो लिक्विड टाइप आसे से गुड़ नहीं पारे। फ्लेम को मीडियम रखा। मीडियम फ्लेम रे गुड़ को भलसे टिके मेल्ट हो जाए मिसई नवा। पाखापाखि 2 ରୁ 3 मिनिट मिसई सारापर आपण मैंने देखिपे गुड़ भलसे मेल्ट हो जाए। यहीपर जो मेल्ट हो फ्लेम को मीडियम रखिए। मीडियम फ्लेम रे कंटिन्यूअसली 2 ରୁ 3 मिनिट मिसई ने। मिसई सारापर ये आम कौन करना कि मसला यूज करवा। आपण मैंने जानिथिबे जेतले आपनको ठंडा होता है आपण काढ़ारे एसबू जिनस यूज करी पियंती। से मुझे कौन करना आधा चामच लुण दे दूची, आधा चामच हलदी गुंड ता सहित आधा चामच गोलमरीच दे दूची। गोलमरीचर गुंड एठी बेसी यूज करेंगे ना बहुत राग लगे। आधा चामच दे सारापर आपको मिसई नवा। मिसई सारापर 2 मिनिट छाड़ी देती। तापर आधा चामच मुझे कौन करना गुआ घी यूज करुच्ची। आपण मैंने जानिथिबे घी देले भल शाइनिंग आसी थाए। ता सहित चॉकलेट बहुत भल टेस्ट आसो। बास्ना गोटे चॉकलेट्र भल आसो। घी दे सारापर पाखापाखि 2 मिनिट मिसई नहीं। तापर 2 मिनिट छाड़ी देती। आमको ये बनवाई पाखापाखि 20 ରୁ 25 मिनिट ही समय लगे। ये चॉकलेट देखूँ 20 मिनिट पर आपण मैंने देखिपे टेक्सचर पूरा अठारिया टाइप हो गला। एवं आम कौन करना एमती गोटे गिनार अल्प किसी पानी नवा। पानी रे 1 ରୁ 2 ड्रप ये पकई ने। नहीं सारापर आप हाथ में धरवे पूरा चॉकलेट टाइप एमती बांधी जाऊँ। आपड़ जानिजे पूरा टेक्सचर पूरा परफेक्ट अच्छी। एबे कौन करिए ना फ्लेम को ऑफ करदेवे। ठंडा हाँपाई बाहर छाड़देवे। 5 मिनिट पर मुझे आपन को देखा देखिपे टिके गाढ़ा टाइप हो जेहेतु टिके गरम थाए आपन कौन करेंगे ना हाथ में टिके पानी लगेदेवे। ठंडा हो गला जमा बांधी हेनी से गरम गरम अवस्था आप कौन करेंगे ना आपको टिके सेप देवे। आपण मन पसंद हिसाब से छोट बड़ करें। मुझे छोट छोट टाइप बनई नौ। यही प्रोसेस हिसाब से सबको प्रथम बनई नेबी। बनई नहीं सारापर गोटे प्लेट रे रखी नहीं। बजार पर लुक देवाई ये आम कौन करना 3 ରୁ 4 ଚାମଚ चीनी गुंड यूज करवा। आप बजार जो कैंडी किणिकी आनी था आपण मैंने देखिथे टिके व्हाइट व्हाइट कलर ऊपर देखा जाए से मुझे चीनी गुंड यूज करुच्ची। चीनी गुंड दे सारापर आपको भलसे कोट कर नवा। कोट कर नहीं सारापर आपन कौन करेंगे ना गोटे काच बोतल को भलसे धोई ने कि प्लास्टिक बोतल को धोई ने। धोई नहीं सारापर पोछि ने। तापर सबू ए जिंजर कैंडी को देकी बहुत दिन पर्यंत रखिपारे। एबे तो सीजन चेंज होची। सीजन चेंज हेल्ले बहुत ठंडा ज्वर तंटी दर्ज होता है। आपड़ गोटे थर को आगु बनई नियंतु। जेतेबेले आपन तंटी दर्ज हम आपन गोटे खाईदेवे देखिए आपण तंटी को बहुत आराम लगे। आ छोट पिला माने खुशी रे खाइबे। जदि आपन को पसंद आसीथिबो प्लीज गोटे लाइक करिवे।